तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ बैटरी कनेक्ट प्लस एलसीडी कनेक्टर कैसे चेंज करते हैं। अगर ख़राब हो जाता है तो किस तरह चेंज करेंगे कि जले नहीं। ठीक है दोस्तों, आप देखते रहिए मेरे वीडियो को एंड तक। ठीक है दोस्तों, स्टेप बाई स्टेप बताऊँगा आपको। पहले मैं आपको बताऊँगा बैटरी कनेक्टर चेंज करके, फिर आपको बताऊँगा एलसीडी कनेक्टर चेंज करके। दोस्तों बस बने रहिए वीडियो के एंड तक। ठीक है दोस्तों, आपको सबसे पहले ये वाला ग्लू आता है, मार्केट में मिलता है। आपको ये लगाइए बैटरी कनेक्टर के चारों तरफ और उसको हल्की सी से आपको निकालना है। ठीक है दोस्तों, मैं लगा रहा हूँ आपके सामने और चलो मैं चालू करता हूँ। एयर आपको कम करना है जिससे अपने पार्ट्स बीच बगली के ना उड़ें। ठीक है दोस्तों, आपको इसी तरह निकालना है। कभी अगर भविष्य में कनेक्टर टूटता है तो आपको कैसे निकालना है। ठीक है दोस्तों, चलो मैं अभी यूज करता हूँ इसका, जिससे अपना का ये हले नहीं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैं यूज कर रहा हूँ इसका, जिससे अपना ये हले नहीं और आसानी से काम कर सकें दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इस तरह नहीं। दोस्तों मैंने लगा लिया है ये इसलिए लगाया जिससे अपना ये कनेक्टर हिले नहीं और आसानी से काम कर सकें दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपको वीडियो तो एंड तक देखना चाहिए दोस्तों। मैंने आप हीटिंग कर ली है, थोड़ी सी एयर किया है दोस्तों। चलो निकालते हैं अब हम। ठीक है, थोड़ा सा हीट देना, ज़्यादा हीट नहीं देना, नहीं तो अपने कनेक्टर जल जाएंगे। दोस्तों आपको अच्छी तरह दिख रहा होगा ना दोस्तों। और देखो मैं निकाल रहा हूँ अभी कनेक्टर को, थोड़ी सी हीट दे रहा हूँ दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपको इसी तरह थोड़ी हीट लगाना है, ज़्यादा हीट नहीं करना है दोस्तों, ज़्यादा एयर नहीं करनी है, नहीं तो अपने बगली के पार्ट्स और भी जल जाएंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखो दोस्तों मैंने बैटरी कनेक्टर निकाल लिया। ठीक है दोस्तों, और देखो दोस्तों बैटरी कनेक्टर निकाल लिया। आपको दूसरा इसी तरह का बैटरी कनेक्टर निकाल के इसमें लगाना है। ठीक है दोस्तों, नया लगाना किसी और दूसरी बोर्ड से लगा लेना दोस्तों। आपको हीटिंग जो अपना वो है कनेक्टर, उसके चारों तरफ दूध लगाना है। उसके जस्ट बल्ब में लगाओगे तो जल जाएगा अपना दोस्तों। तो मैं दूध लगा रहा हूँ, उसके ऊपर नहीं लगा रहा हूँ, और बाकी के अलावा दूसरी लगा रहा हूँ दोस्तों, जिससे क्या है वो गर्म हो जाएगा और निकल आएगा अपने आप। तो दोस्तों देखो दोस्तों निकल आया है। ठीक है, आप इसी तरह निकाल सकते हैं। और दोस्तों देख लेना आपको, फिर मैंने निकाल दिया है। ठीक है दोस्तों, आपको इसको लगाना कैसे मैं वो भी बताऊंगा। देखो दोस्तों, पहले बारीक से जो भी है अपने पास है उसको साफ़ कर लेना है, आपको साफ़ कर लेना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आप इसको उसी जगह लगाना है जिस जगह पे अपना लगा था। ठीक है दोस्तों, इसको पहले तो इसको साफ़ कीजिए, जिससे कोई इसमें आपस में प्रिंट मिले हों तो दिक्कत ना है। ठीक है दोस्तों, आप इसी तरह किसी भी मोबाइल का बैटरी कनेक्टर और प्लस ये एलसीडी कनेक्टर आप चेंज कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैंने बाकी से सफाई कर ली दोस्तों। देखो अब मैंने सफाई कर ली है। ओके दोस्तों, आपको बस यही करना है, बराबर इसमें आपको इनको बैठाना है, कहीं इधर उधर नहीं हो जाए। ठीक है दोस्तों, आपकी इधर पॉइंट कम ऐसे लगाना है। ठीक है दोस्तों, देखो मैंने लगा लिया है और इसमें मैं लगाने की कोशिश कर रहा हूँ दोबारा से दोस्तों। आप मेरे को वीडियो बनाने का एक यही था, आपको कैसे इसको निकाल सकते हैं। कहीं लोग डरते हैं कि जल नहीं जाए दोस्तों, इसलिए मैंने आपको बताया कैसे निकालना। थोड़ा हीटिंग दूध देना है लगाने वक्त तो ही, निकालने वक्त दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और अपना बैटरी कनेक्टर आसानी से लग जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों। बैटरी कनेक्टर आराम से लग जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी दोस्तों। मैंने लगा लिया है और आपको सिर्फ एयर कम करनी है, नहीं तो अन्यथा उड़ जाएगा अपना ये। ठीक है दोस्तों, देखो मैंने एयर बारीक से एयर किया है और चलो चेक करते हैं लगा के। ठीक है दोस्तों,
मैंने थोड़ा वो लगा लूँ, जिससे क्या है ये उड़ेगा नहीं। देखो दोस्तों मैंने लगा लिया है उस जगह पे। और देखो दोस्तों मैं दूर एयर दे रहा हूँ, उसके पास तो दे नहीं रहा हूँ। आपको बस इसी तरह मतलब एयर देनी है और अपना 100% कनेक्टर लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। दूर देना है एयर, हीटिंग अलग दूर दोगे तो जलेगा भी नहीं और अपना लग जाएगा भी दोस्तों। ठीक है दोस्तों, वो तो थोड़ा माहौली में ही काम हो जाता है। देखो दोस्तों लगा दिया है मैंने, चलो चेक करते हैं लगा कि नहीं लगाया। ठीक है दोस्तों, देखो मैंने लगा लिया है, अब चेक करते हैं अपना कनेक्टर लगा कि नहीं लगाया दोस्तों। ठीक है, सफाई करते हैं बहुत पहले, कनेक्टर अपना सही लगा है कि नहीं लगा है। देखो दोस्तों प्रॉपर तरीके से लग चुका है और अपना कनेक्टर जला भी नहीं है दोस्तों, और तरीका से लग गया दोस्तों। इसी तरह आपको बैटरी कनेक्टर को लगाना है दोस्तों, इसी तरह पर तरीका से रखना है दोस्तों, कुछ नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, और हीटिंग देना है आपको दूर से। ठीक है दोस्तों, उसके और पास नहीं देना है दोस्तों। देखो मैं बता रहा हूँ आपको, मैं हीटिंग कहाँ दूँगा। ठीक है दोस्तों, ऐसे देना है किसी को जल नहीं जाए दोस्तों। अब बैटरी कनेक्टर को आपको भी इसी तरह से लगाना है। देखो दोस्तों मैंने हीटिंग कम कर ली है और वो भी लगा रहा हूँ मैं इसमें ग्लू। ठीक है दोस्तों, क्या हीटिंग तो कम करनी ही है, नहीं तो अपना जोड़ जाएगा दूसरी जगह। देखो दोस्तों मैं दूर दूर हीटिंग दे रहा हूँ, आपको भी इसी तरह हीटिंग देनी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, दूर दोगे तो क्या है अपना कनेक्टर जलेगा नहीं और आसानी से लग जाएगा दोस्तों। ज़्यादा दूर नहीं, और बाकी कनेक्टर जला दो आप, ज़्यादा हीटिंग की जरूरत नहीं पड़ती इसमें, थोड़ी सी हीटिंग देने से ही लग जाएगा अपना कनेक्टर। देखो दोस्तों मैंने लगा दिया है कनेक्टर। ठीक है, कोई दिक्कत न रही। अभी नहीं लगाया दोस्तों, अभी लगा रहा हूँ। दोस्तों बैटरी कनेक्टर भी लग गया दोस्तों, आपको इसी तरह लगाना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगाया, देखो दोस्तों अपना जी लग चुका है, अपना दिक्कत नहीं है। देखो चलो लगा के चेक करते हैं। ठीक है दोस्तों, और आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइबर और बेल आइकन जरूर दबाइए, और मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए और कमेंट कीजिए, ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, जिससे मैं एक नया वीडियो बना सकूँ। ठीक है दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद।